Hello friends, in this video we are going to discuss about the connective tissue. Firstly we see the definition. Connective tissue help to connect the other tissues and organ to each other. This is the main definition of connective tissue. These bind the two organs and different kinds of tissue and make helpful to the transport of various substance. Now we see the functions of connective tissue. It binding to organs, one organ to another organ. It also provides support to internal organ. Because it connect the different kinds of organs, so it maintain the stability of internal organ. It also help in packing body parts. Here we talking about the internal packing of organs and internal packing of body parts. The characteristics of connective tissues are as follows. Firstly, these are living tissue having gel like material present between them is called matrix. मैट्रिक्स की बात हम पहले भी कर चुके हैं, जिसे हमने साइटोप्लाज्म सेल के अंदर जो कहा था साइटोप्लाज्म, वैसे कुछ फिक्स मटेरियल फिलअप रहता है, दैट वी कॉल्ड मैट्रिक्स. ये हर एक टिश्यूज़ में डिफरेंट डिफरेंट काइंड का मे बी हो सकता है, मे बी सेम भी हो सकता है. मैट्रिक्स फाउंड इन डिफरेंट टाइप्स एंड देयर कंसिस्टेंसी इज ऑल्सो डिफरेंस. समटाइम इट इज़ जेल लाइक, समटाइम इट इज़ लिक्विड, समटाइम इट इज़ सेमी सॉलिड इन नेचर. The consistency is different in different type of tissues and it may be depend on the function of the tissues. Now here we see the types of connective tissue. There are total 5 types of connective tissues found in our body. First we called areolar connective tissue. Areolar connective tissue is also called loose connective tissue. लूज इसलिए क्योंकि उनकी अरेंजमेंट बहुत लूजली रहती है, उनके बीच में बहुत सारे इंटर सेलुलर स्पेसेस आर प्रेजेंट. द सेकंड इज द डेंस कनेक्टिव टिश्यू, बिकॉज द स्ट्रक्चर ऑफ डेंस कनेक्टिव टिश्यू इज वेरी डेंस. दे आर कॉम्पैक्टली अरेंज एंड देयर इज नो इंटरनल स्पेस बिटवीन देम. द थर्ड टाइप वी कॉल्ड एडिपोज टिश्यू. दिस टाइप ऑफ टिश्यू मोस्टली फाउंड इन स्किन सेल्स एंड बीनीथ द स्किन सेल्स and in between the internal organ also. Now the next one, skeletal tissues and fluid connective tissue. All these 5 types of the connective tissue are included in our syllabus. Now firstly we talk about the areolar or loose connective tissue. Areolar and loose connective tissue. Firstly we see the structure of them. जिस तरह उसका नाम है वैसे ही loosely arranged tissues है, क्योंकि उनके बीच में बहुत सारे intercellular spaces present है. Means इसमें shock up तरह का आपका arrangement होगा, जैसे हमने plant cells में देखा था parenchymatous tissues. These are very simple and having a lot of intercellular space between them. These are similar to structure of that type of cell. The matrix of loose connective tissue is made up of collagen fibers. It is white in color and fiber like materials. Fibers bola hai to fiber like material hai aapka. And the second one is yellow elastic fiber. Here we use the term elastic. Elastic means they have a capability to stretching. Yellow elastic fibers mein stretching ki capacity aapki hoti hai. Now see the occurrence. Occurrence means वो mainly कहाँ पाए जाते हैं, तो वो आपके most of the occurrence whenever we talk about our body. These already I told you about this. These are found in skin or below the skin. It joined the skin to the muscles because yellow elastic fibers are present there and elastic fibers are stretchable in nature. So obviously they are present in muscle cells. And they fill the space between the muscles, blood vessels and nerve. All these जो cells है हमारी different different
सिस्टम की उन सेल्स के बीच में जो गैपिंग प्रेजेंट है, जो स्पेस प्रेजेंट है, उस स्पेस को फिल करने का काम भी हमारा लूज कनेक्टिव टिश्यूज करती रहती है, जिसकी वजह से इंटरनल बॉडी ऑर्गन का पैकिंग जो है वो प्रॉपरली हो जाए. नाउ वी सी द फंक्शन ऑफ लूज कनेक्टिव टिश्यू. दीज आर स्मॉल पैकिंग टिश्यू फिल विथ स्पेस बिटवीन द ऑर्गन. इंटरनल ऑर्गन की जो पोजीशन है वो हमें फिक्स रखनी रहती है, क्योंकि उसकी पोजीशन के अनुसार ही उसका वर्किंग चलता रहता है, और आपस में कोऑर्डिनेशन करने के लिए उनको अपनी गैपिंग मेंटेन करनी रहती है. तो उनके बीच में जो भी स्पेस प्रेजेंट है, उस सभी स्पेस में आपकी लूज कनेक्टिव टिश्यू फील है. इट जस्ट लाइक अ पैकिंग मटेरियल, पैकिंग करने के लिए उसको बनाया गया है, जिसकी वजह से आपका इंटरनल ऑर्गन प्रॉपरली एक जगह पर फिक्स हो पाए. इट ऑल्सो प्रोवाइड वाटर न्यूट्रिएंट्स टू स्मॉल ब्लड वेसल्स. क्योंकि इसमें लिविंग टिश्यूज़ है, तो ऑब्वियसली प्लाज्मा मेम्ब्रेन, सेल ऑर्गेनल्स, ऑल थिंग्स आर प्रेजेंट. एंड डिफ्यूजन के द्वारा, ऑस्मोसिस के द्वारा सिंपली वो मूवमेंट करवाती है आपकी वेस्ट मटेरियल की, एंड सॉरी वाटर एंड न्यूट्रिएंट्स की, टू स्मॉल ब्लड वेसल्स. यहाँ पे हमने ये जो डार्क बैंड क्रिएट करा है, दैट इज़ द कोलेजन फाइबर, जो बहुत ज़्यादा क्लस्टर फॉर्म में रहता है और बिग बैंड रहता है. एंड द सिंगल वन इज़ द इलास्टिक फाइबर, जिसे हमने येलो इलास्टिक फाइबर कहा था. दीज आर स्ट्रेचेबल इन नेचर. नाउ वी सी द सेकंड टाइप, दैट इज़ द डेंस कनेक्टिव टिश्यू. डेंस कनेक्टिव टिश्यू, दीज आर fibrous connective tissue dense located near to each other, means there is no intercellular spaces between them. Dense connective tissue is mainly divided into two types. The first type we say that we call tendons, and the second is ligament. Tendons generally it joint bone to it joins bone to muscles, and ligament joint bone to bone. दो bones को join करने का काम करेगा, जबकि tendon आपका bones को muscles के साथ join करने का काम करेगा. Now here we try to draw the structure of ligament and tendons. This is the bone of shoulder. Shoulder की bone यहाँ पर हम देखेंगे. Shoulder में हमने देखा था ball and socket joint आपका बनता है, and यहाँ पर ये जो knee का joint आपका आएगा. तो ये जो bone to bone का connection है, that we call the ligament, जो red color से यहाँ पर हमने दिखाया, दो bone को joint कर रहा है. तो these are responsible for the movement of bone. joints के वहाँ ligament generally आपके present रहते हैं, जो bone की movement करने के लिए helpful रहते हैं. easily contraction and relaxation आपका bone का हो पाता है, या bone easily bend हो पाती है. एंड यहाँ पर हमने यहाँ पर green color की जो draw करी है, these are the tendons. ये muscle cells है blue color की. इस मसल सेल्स को जनरली हम जो हाथ की मसल से, दैट वी कॉल द बाइसेप मसल, एंड स्मूथ मस्कुलर सेल्स आर प्रेजेंट हियर. इस स्मूथ मस्कुलर सेल्स के साथ बोन्स को जोड़ने में हेल्प कर रहा है आपका टेंडन. एंड टेंडन इज़ मेड अप ऑफ वाइट फाइबर्स, एंड दीज आर नॉन इलास्टिक इन नेचर, वाइल लिगामेंट इज मेड अप ऑफ बोथ वाइट as well as yellow fibers. And
It is elastic in nature. This is about the turn down on ligament. The third type of connective tissue is adipose tissue. These are generally aggregation of fat cells. Aggregation is nothing but the combinations of many cells. तो बहुत सारी fat cells आपके जमा होके aggregate structure create करती है. These fat cell is oval, rounded in shape and connect the big drop of fat in it. राउंडेड फॉर्म में है, ओवल फॉर्म में है, और उसमें बड़ा सा एक आपका फैट का ड्रॉपलेट प्रेजेंट है, जिसकी वजह से उसका स्ट्रक्चर जो रहता है वो आपको मोर ओवल एंड राउंड फॉर्म में दिखाई देगा. दीज फैट सेल्स सेपरेटेड बाय कोलेजन एंड इलास्टिन फाइबर्स. देर आर सो मेनी फैट सेल्स आर अरेंज्ड वन अनादर ईच अदर एंड द स्पेस बिटवीन दैट फैट सेल्स इज फील्ड विद द कोलेजन एंड इलास्टिन फाइबर. जो ऑलरेडी हमने फर्स्ट पैटर्न में देखे, जो एल्वियोलर कनेक्टिव टिश्यूज में हमने देखा था. नाउ ऑकरेंस, ये जनरली आपके फाउंड होते हैं, पाए जाते हैं. दीज आर अबंडेंट इन स्किन between the internal organs and in yellow bone marrow. इंटरनल ऑर्गन के बीच में होगा, स्किन में प्रेजेंट हुए एंड येलो कलर की बोन मैरो में आपकी लोकेशन है उसकी. फंक्शन, इट इज़ अ फैट रिजर्वायर बिकॉज इट कंटेन अ लार्ज ड्रॉप ऑफ फैट इनसाइड इट, सो वी कॉल्ड इट द फैट रिजर्वायर. और जब हमें स्कारसिटी जब फूड की होती है, तो एक्स्ट्रा एनर्जी की जब आवश्यकता रहती है, तब इसी एडिपोज टिश्यूज़ में के फैट टिश्यूज़ का यूटिलाइजेशन किया जाता है फॉर द प्रिपरेशन ऑफ एनर्जी. दे ऑल्सो प्रोवाइड शेप टू द बॉडी बिकॉज ओवल शेप है एंड आपकी स्पेस फील करती है, जिसकी वजह से एक प्रॉपर शेप्स आपकी बॉडी को प्रोवाइड करती है. इट कीप द पोजिशन ऑफ इंटरनल ऑर्गन फिक्स्ड बिकॉज इट इज़ लोकेटेड द स्पेस बिटवीन द टू इंटरनल ऑर्गन्स. दो या तीन उससे ज़्यादा इंटरनल ऑर्गन में जो भी स्पेस आपकी प्रेजेंट है, दैट वी कॉल्ड इंटर ऑर्गनल स्पेस, उसको फिल करने का ये काम करता है. इट एक्ट्स एज अ इंसुलेटर बिकॉज इट इज अ पुअर कंडक्टर ऑफ हीट and regulate body temperature. Heat को pass out नहीं होने देता and हमारा body का जो internal temperature है 37 degrees Celsius, जो हम बोलते हैं generally, उसको maintain करके रखता है outer temperature के साथ, उसका coordination बना के रखता है. Now the fourth type we see here, that is the skeletal tissue. ऑब्वियसली नाम के साथ ही स्केलेटल टिश्यू है, मीन्स दीज आर अटैच टू द स्केलेटल और स्केलेटन. दे आर प्रोवाइड सपोर्ट टू द बॉडी, क्योंकि हमारा स्केलेटन, ये वी कॉल्ड दैट इज़ द एंडोस्केलेटन स्ट्रक्चर, दैट इज़ द बोनी स्ट्रक्चर, मीन्स हमारी बॉडी को इंटरनली शेप देने का काम हमारा स्केलेटन सिस्टम करता है. सो इट मेक द फ्रेमवर्क ऑफ बॉडी.
दीज आर ऑफ टू टाइप्स, स्केलेटल टिश्यूज़ आपके दो तरह के हैं, बोन्स एंड कार्टिलेज. बोन्स आर हार्ड सेल वाइल कार्टिलेज इज सॉफ्ट देन बोन एंड हार्ड देन मसल्स. Firstly, we see the cartilage. Cartilage are specialized connective tissue compactly arranged or compact structure एंड लेस वॉस्कुलर. लेस वॉस्कुलर मीन्स ब्लड का सप्लाई यहाँ पे बाकी ऑर्गन्स की तुलना में थोड़ा कम होगा. इट्स मैट्रिक्स इज मेडअप ऑफ प्रोटीन एंड दिस प्रोटीन मेनली कंटेन कैल्शियम एंड सॉल्ट्स. It is flexible in nature it can be easily moved to move any side. Now occurrence where they are found, they mostly found in ear pinna we call the external ear jo hamara dikhta hai. देन नोज़ टीप अगर हम देखेंगे तो हम ईजिली उसको बेंड करा पाते हैं क्योंकि उसमें जो बोन्स प्रेजेंट है दैट इज़ द कार्टिलेज नॉट अ बोन वी कॉल्ड. एपिग्लॉटिस इसके बारे में हमने ऑलरेडी डाइजेस्टिव सिस्टम में पढ़ा था 7th क्लास में. एंड इंटरवर्टेब्रल डिस्क हमारी जो वर्टेब्रल कॉलम के बीच में जो स्पेस है उनके बीच में भी आपके कार्टिलेज प्रेजेंट है. एंड्स ऑफ द लॉन्ग बोन्स ह्यूमरस एंड फीमर जैसे लॉन्ग जो बोन है वहाँ पे उसके एंडिंग में आपका कार्टिलेज मिलेगा. इट ऑल्सो प्रेजेंट इन रिंग्स ऑफ ट्रकिया. ट्रकिया के ऊपर सी शेप रिंग आपके प्रेजेंट रहती है विंड पाइप के ऊपर, उस रिंग में भी आपका कार्टिलेज प्रेजेंट होता है. नाउ द फंक्शन ऑफ कार्टिलेज, इट ऑल्सो प्रेजेंट इन द ब्रेन पार्ट. ओके, इट प्रोवाइड सपोर्ट एंड flexibility to body parts. Now the next one is bones. Nature It is very strong, non-flexible tissue. It is porous, highly vascular. Hard and rigid in nature. Highly porous means there are so many pores present between them. They are open space. And highly vascular blood supply यहाँ पे बहुत ज़्यादा आपका present रहता है. Matrix made up of different types of proteins. And it is rich in calcium, magnesium, phosphates,
and carbonates of calcium and magnesium. Bone cells are called osteoblast. There is a special names of the bone cell. We called osteoblast. We also called it osteocytes. And a lamella present between the bone cells. Lamella is nothing but the space between the bone cells that we call lamella, and it is filled with the fluid called lacunae. A particular fluid is can there present a liquid material present hai, and that liquid material we called lacunae. Most of the time we say it the matrix material. Fluid cell called lacunae. The function of bones. It forms endoskeleton of body, provide shape to the body, it protect internal, vital means very important body organs like brain is surrounded by brain box that we called cranium, heart and lungs, they are surrounded by rib cage, these are also a bony structure. It is a storage of calcium and phosphate. Because it is made up of calcium and phosphate, so it's a storage of them. It gives to site for muscles attachment. Now we see the next last type, that is the fluid connective tissue. Obviously fluid connective tissue ki baat kar rahe hai, means jo connective tissue hogi, these are in liquid form or these are in fluid form. It mainly include two types of the tissues are present. First, blood and lymph. ब्लड आपका सर्कुलेटरी सिस्टम को फॉलो करता है, लिम्फ आपका लिम्फेटिक सिस्टम को फॉलो करता है. ब्लड इज रेड इन कलर ड्यू टू हाई नंबर ऑफ RBCs एंड लिम्फ इज वाइट इन कलर ड्यू टू हाई नंबर ऑफ WBCs. फर्स्टली वी सी द ब्लड. इट इज अ फ्लूइड कनेक्टिव टिश्यू. कनेक्टिव टिश्यू बिकॉज इट कनेक्ट द डिफरेंट ऑर्गन. The matrix is liquid called blood plasma. It contains some blood cells like plasma is in liquid form and it contains the blood cells in the form of, there are three types of the blood cells are found in plasma. First are RBCs, the full form of it, that is the red blood cells. WBCs, again the full form of it, white blood cells, and platelets. Color of them are different here.
RBCs यहाँ पे हमने ऑलरेडी कहा कि रेड कलर की ब्लड सेल्स है तो रेड कलर है, WBCs में वाइट कलर है और प्लेटलेट्स का कलर आपका हल्का सा ब्राउनिश आता है। ये पूरा जो चार तरह की सेल्स हमने देखी ब्लड में, प्लाज्मा, RBCs, WBCs एंड प्लेटलेट्स, इसमें से सिर्फ RBCs एंड WBCs आर लिविंग वाइल प्लाज्मा एंड प्लेटलेट्स आर डेड सेल्स और नॉन लिविंग सेल्स। Now firstly we see the RBCs that we call the red blood cells. How they can look like? They are look like a disc-like shape, oval or disc-like. दोनों साइड से थोड़ा सा हल्का सा चपटा सा shape होगा उसका. It also called erythrocyte. It's a biological name of RBCs. RBCs actually these are transparent in nature, but it contain the hemoglobin molecules are bind to in on the RBCs. It contain the hemoglobin and the color of hemoglobin is red due to RBCs look like red. It help to carry oxygen and carbon dioxide फ्रॉम इट, क्योंकि हीमोग्लोबिन में कैपेबिलिटी रहती है ऑक्सीजन को एंड कार्बन डाइऑक्साइड को बाइंड करने की, तो ये दोनों को पकड़ के रखेगा, होल्ड करके रखेगा एंड डिफरेंट सेल तक उसको ट्रांसपोर्ट करेगा। न्यूक्लियाई आर अब्सेंट इन RBCs, अन्यूक्लिएटेड सेल्स हम इसे करेंगे, दीज आर फाउंड इन मिलियन पर 100 ml ऑफ HB, मिलियंस के फॉर्म में मिलती है, जिसके वजह से रेड का ब्लड का कलर ही आपका रेड दिखाई देता है। एंड फंक्शन हम बात करेंगे तो दीज कैरी द ऑक्सीजन टू वेरियस पार्ट्स ऑफ बॉडी, बिकॉज ऑक्सीजन कैरिंग कैपेसिटी यहाँ पे RBCs की बहुत ज़्यादा रहती है। एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल नियर अबाउट 4 ऑक्सीजन को बाइंड कर सकता है। द कलर ऑफ hemoglobin is red, so the blood cells are red in color. Hemoglobin generally contain the iron molecules, Fe जिसे हम बोलेंगे, and globin is the type of protein and heme is the iron molecules, जिसकी वजह से आपका blood का color red होता है। Now we see the WBCs. WBC is also called white blood cells because the color of it is white. These are bigger in size than RBCs. Actually, WBCs are the biggest cell in blood. ब्लड में जो ऑल अदर सेल्स है उसकी तुलना में सबसे बड़ी साइज की सेल्स आपकी WBCs की ही होती हैं। It is also called leukocyte. Again here the biological name of WBCs is leukocytes. अगर WBCs की कोई बीमारी होती तो उसको leukemia भी बोलते हैं। WBCs और leukocyte mainly two parts में divide होती हैं, granular leukocytes and agranular leukocytes. ग्रैन्यूलर ल्यूकोसाइट अगेन डिवाइडेड इनटू 3 मेन टाइप, न्यूट्रोफिल्स, बेसोफिल्स एंड इओसिनोफिल्स, एंड ऑल दीज 3 टाइप्स ऑफ सेल्स आर फाइट अगेंस्ट bacterial, viral, fungal and protozoal infection. इनके खिलाफ लड़ने में वो हेल्प करते हैं।
Now a granulocyte again divided into two types, monocytes and lymphocytes. मोनोसाइट्स इज ऑल्सो कॉल्ड मेमोरी सेल. एंड अगर हमें बचपन में कोई वैक्सीन लगता है तो वैक्सीनेशन की मेमोरी वो आइडेंटिफाई करता है या याद रखता है कि कौन सा बैक्टीरिया के द्वारा इन्फेक्शन हुआ था और किसके खिलाफ वैक्सीन लगी है. नेक्स्ट टाइम अगर सेम इन्फेक्शन होता है तो उसी को हमारी बॉडी में वैसी ही एंटीबॉडी बनाना स्टार्ट कर देता है. लिम्फोसाइट हेल्प टू इंक्रीज द कैपेसिटी ऑफ और नेचुरल इम्यूनिटी, हमारी जो नेचुरल इम्यूनिटी पावर्स है उसको इंक्रीज़ करने के लिए, और ऑल ओवर हम बोलेंगे कि ऊपर की जितनी भी सेल्स हैं इन सभी को हेल्प करने के लिए लिम्फोसाइट्स हमारा वर्क करता है. नाउ थर्ड वी कॉल्ड सॉरी द लास्ट टाइप वी सी हियर प्लेटलेट्स. बिफोर प्लेटलेट्स हम देखेंगे लाइफ स्पैन ऑफ डब्ल्यू बी सीज जो है हमारा 5 to 6 days है, वाइल द आर बी सीज इज़ 120 days. एक पार्ट बताना भूल गई थी कि जनरली उनका लाइफ स्पैन इतने टाइम तक वो लिविंग कंडीशन में रहते हैं, आफ्टर दैट दे आर न्यूली फॉर्म. प्लेटलेट्स आर इरेगुलर शेप सेल्स, कोई शेप एंड साइज नहीं रहता, किसी भी शेप में मिल जाएंगे. ऑलरेडी हमने यहाँ पे देख चुके हैं दीज आर डेड सेल्स, क्योंकि सिर्फ डब्ल्यू बी सीज एंड आर बी सीज आर लिविंग है, तो ऑब्वियसली प्लाज्मा एंड प्लेटलेट्स आर आपकी डेड सेल्स. दे हैव अ फाइबरस मटेरियल, कुछ फाइबर्स लाइक स्ट्रक्चर उनके पास रहता है, फाइब्रिनोजन एंड सम अदर फाइबर्स आर ऑल्सो प्रेजेंट देयर. एंड ऑल दीज फाइबर्स मटेरियल्स एंड प्रोटीन्स these are help in coagulation of blood after injured the cells. अगर कोई ज़ख्म हो जाती है तो खून का थक्का जमाने में, coagulation of blood means खून का थक्का जमाना, खून जम जाना, उसके लिए वो आपका help करता है. but ये तभी possible हो पाता है जब आपका blood air के contact में आएगा. तो open air के contact में आ गया तो वहाँ पर आपका फाइब्रिनोजन एक जाला बनाएगा और वहाँ पे जाके आपके प्लेटलेट्स बाइंड कर देगी और एक खून को जमा देगी या खून का थक्का जमा देगी. ऑकरेंस दे आर मेनली फाउंड इन ब्लड, इन आर्टरीज, वेन्स एंड कैपिलरीज विच कनेक्ट टुगेदर टू फॉर्म अ सर्कुलेटरी सिस्टम. वेन, कैपिलरीज, आर्टरीज को जोड़ेंगे तो एक सर्कुलेटरी सिस्टम आपका क्रिएट होता है. एंड ऑल दीज वेन, आर्टरीज एंड कैपिलरीज आर फाउंड इन एवरी पार्ट ऑफ द बॉडी इन द नेटवर्क फॉर्म. पूरा हमारी बॉडी में इन सब का एक जाला फैला हुआ, एक नेटवर्क फैला है जिसमें से हमारा ब्लड का ट्रांसपोर्ट होता है. फंक्शंस ऑफ ब्लड, मेनली इसके ऊपर क्वेश्चन बहुत बार आता है, बहुत पूछा जाता है व्हाट आर द फंक्शंस ऑफ ब्लड और एक्सप्लेन द फंक्शंस ऑफ ब्लड. द मेन फंक्शंस ऑफ ब्लड लाइक इट ट्रांसपोर्ट न्यूट्रिएंट्स, हॉर्मोन्स एंड विटामिन्स टू टिश्यूज एंड ट्रांसपोर्ट एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट्स फ्रॉम टिश्यू टू द लीवर एंड किडनी. RBCs carry oxygen to tissues WBCs fight against
disease and form a natural immune system. Platelets help in clotting of blood after injury. These are the main functions of the blood. Now we see the last part of connective tissue, that is the lymph fluid connective tissue. It is also fluid connective tissue. Lymph blood के साथ ही रहता है. Blood का color white है, lymph का color red है. Blood का color red है, lymph का color white है. It is similar to blood, but without RBCs. So color is white. Number of WBCs are present, or WBCs are found in abundance in lymph, and which make our immune system. Lymphatic system generally parallel run to the circulatory system. Circulatory system के साथ ही parallelly run करती है. The function of lymph is transport of oxygen, nutrients, glucose to blood capillaries, it brings CO2 or carbon dioxide and nitrogenous waste like urea from tissue fluid to blood. Tissue में से blood में इसका transport करवाता है carbon dioxide as well as nitrogenous waste का. It protect the body against infection. This is the fluid connective tissue. Here हमारा जो connective tissue का जो पूरा part है वो ख़त्म होता है.